अगर आपकी बिल्ली आप पर भरोसा करती है तो समझ जाइए कि आप बहुत ही खुशकिस्मत इंसान हैं, क्योंकि बिल्ली सिर्फ उस इंसान को पसंद करती है जिसके दिल में सुकून और नरमी होती है। बिल्ली उसके पास खुद चलकर आती है। ऐसे लोगों के आसपास बिल्ली खुद को सुरक्षित महसूस करती है। बिल्ली इंसान की आवाज के लहजे से उसके दिल का हाल पढ़ लेती है। बिल्ली उन लोगों को तुरंत पहचान लेती है जो जानवरों से प्यार करते हैं। जो इंसान कम बोलता है और नरम मिजाज का होता है, बिल्ली उसके पास रहना पसंद करती है। बिल्ली उन इंसानों को सबसे ज्यादा पसंद करती है जो उसके इशारे, हरकतों और मूड को समझ लेते हैं, और बिल्ली सिर्फ उन्हें अपना दोस्त मानती है। कई लोग मुझसे कमेंट कर रहे हैं कि उनकी बिल्ली उनसे दूर भागती है। इसकी असली वजह